क्या आप जानते हैं कि किसी भी मनुष्य का जो दिल है उसकी ही अपनी बंद मुट्ठी के बराबर होता है। सो आज हम इस हार्ट के मॉडल के थ्रू हार्ट का इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी करेंगे। बात करूं ह्यूमन हार्ट के इंटरनल स्ट्रक्चर को लेकर, तो ह्यूमन हार्ट में टोटल 4 चैम्बर प्रेजेंट होते हैं। ऊपर की साइड में 2 ऑरिकल, जबकि नीचे की साइड में 2 वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं। राइट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट होता है, जबकि लेफ्ट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वॉल प्रेजेंट होता है। ये बाइकस्पिड वॉल बिल्कुल आपके लिप्स की तरह से होता है। यहाँ जो आपका ये राइट वेंट्रिकल है, राइट वेंट्रिकल में आपका पल्मोनरी सेमिल्यूनर वॉल प्रेजेंट होता है, जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल में अरोटिक सेमिल्यूनर वॉल प्रेजेंट होता है। जो क्या आप जानते हैं कि जब ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल जग से बंद हो जाता है सो ये लब की साउंड को प्रोड्यूस करता है। इसी तरह से जब पल्मोनरी और अरोटिक सेमिल्यूनर वॉल जो है वो बंद होते हैं तो वो डब की साउंड को प्रोड्यूस करता है।